from your end. This message has been sent to test Pan India emergency alert system being implemented by National Disaster Management Authority. It aims to enhance public safety and provide timely alerts during emergencies. Timestamp: the 25th of October 2023, 12:02 p.m. 21. क्या इस तरह का कोई मैसेज आपके यहाँ पे फ़ोन पे आ रहा है? तो इसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। गवर्नमेंट ने ये एक टेस्ट मैसेज सेंड किया है, ठीक है, ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम की तरफ से। तो यहाँ पे आपको आपकी तरफ से यहाँ पे कोई भी रिस्पांस की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये ऑटोमेटिकली आपका यहाँ से रिमूव हो जाएगा। यहाँ पे ओके करिए और ओके करने के बाद ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है। और कुछ करने की यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है, घबराने की कोई बात नहीं है।